بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد آج پورے ملک کے اندر اس وقت یوم فلسطین منایا جا رہا ہے بلکہ پورے عالم اسلام کے اندر آج خطبات جمعہ جو ہیں وہ فلسطین کے مظلوم مقہور مجبور مسلمانوں کے ساتھ یکجہتی کے اظہار کے لیے الاقصی کی آزادی کے لیے اور اس شعار اور اس نعرے کے ساتھ کہ فلسطین ہمارا ہے القدس ہمارا ہے الاقصی ہماری ہے اور جو جارحیت اور بربریت اور سفاکیت اس وقت اسرائیل مظلوم فلسطینیوں کے اوپر کر رہا ہے وہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہے پورے عالم اسلام میں بلکہ پوری دنیا میں اس وقت خطبات جمعہ جو ہیں وہ اسی عنوان پر ہو رہے ہیں اور پاکستان کے اندر بھی جو ہے تمام مسالک اور مکاتب فکر کے علماء خطباء مشائخ ائمہ نے مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے اللہ رب العزت کے دربار میں دعائیں بھی کی ہیں اور دعائیں ہو بھی رہی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی مظلوم فلسطینیوں اور کشمیریوں کی غیب سے امداد فرما دے اور یہ جو سلسلہ ظلم و ستم کا ہے یہ سلسلہ ختم ہو اور فلسطین ایک آزاد خود مختار ریاست بنے جس کا دار الخلافہ القدس شریف ہو اور وہ رب العزت وہ وقت لائے کہ اگلا جو ہے جمعہ جو ہے رمضان کا آخری وہ ہم سب جا کے الاقصی میں ادا کریں وہ فلسطین میں ادا کریں اور میں اس موقع پہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو قراردادیں اسلامی تعاون تنظیم کے اجلاس میں ریاض میں پاس ہوئی تھی پوری امت ان کی تائید کرتی ہے اس میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو ممالک اسرائیل کو اسلحہ سپلائی کر رہے ہیں وہ اسلحہ سپلائی بند کرے ایک بوند قطرے کا جو ہے وہ فلسطینی بچے تک پہنچنا مشکل ہے اسرائیل کو اسلحہ جو ہے وہ دینے والے ممالک یہ تو سوچیں کہ وہ پانی کا قطرہ تو فلسطینی بچے کو دے نہیں رہے اسرائیل کو قتل بچوں کو قتل کرنے کے لیے جو ہے اسلحے کی سپلائی اور اس حوالے سے عالم اسلام کو او آئی سی کو فوری طور پر جو ہے وہ کوئی ایسا موقف اپنانا چاہیے جس سے اس مسئلے کے حل کی طرف ہم آگے بڑھیں آپ نے دیکھا کہ گزشتہ روز وزیراعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے فلسطین کے سفیر سے ملاقات کی پاکستان وہ دنیا اسلام کے 56-57 ملکوں میں واحد ملک ہے جس کی فوج کے کور کمانڈرز میٹنگ میں سپہ سالار جنرل حافظ سید آصف منیر صاحب نے فلسطینی سفیر کو بلا کے مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہم ہر طرح سے اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ ہیں پاکستان سے ایک وسیع امدادی سلسلہ جو ہے اگرچہ وہ کافی نہیں ہے بہت تھوڑا ہے لیکن جاری ہے اور انشاءاللہ عید کے فوراً بعد بھی یہ جو امدادی سامان ہے حکومت کی طرف سے بھی پاکستان کی عوام کی طرف سے بھی یہ فلسطینی بھائیوں کے لیے جائے گا اور جا رہا ہے میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ جہاں آج 27ویں شب ہے اور جہاں کل 27ویں شب ہے بلکہ ایک ایک لمحہ رمضان کریم کا ایک ایک منٹ اس مقدس مہینے کا بہت مقبولیت والا ہے تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العزت مسلم امہ میں وحدت اور اتحاد پیدا کر دے اور مظلوم کشمیریوں فلسطینیوں اور جہاں جہاں مظلوم انسانیت ہے اللہ رب العزت غیب سے ایسے اسباب پیدا کر دے کہ ان کی مدد ہو اور وہ ہندوستانی قہر و غضب سے اور اسرائیلی بربریت و سفاکیت سے اور دہشت گردی سے جو ہے ان کی نجات ہو اسی طرح میں یہ بات بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ تعظیم حرمین شریفین اور الاقصی پاکستان علماء کونسل ہر سال یہ عشرہ جو ہے وہ پاکستان میں مناتی تھی اس سال ہم نے پیس فار فلسطین کے عنوان کے اوپر جو اپنے پروگرام ہیں وہ کیے ہیں اور گزشتہ رات سے میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک ویڈیو ایسی آئی ہے جو بیت اللہ کے اندر جھنڈا لہراتے ہوئے آپ کو علم ہوگا کہ آج سے مہینہ ڈیڑھ پہلے کچھ پرچم جو ہے جس میں مختلف ملکوں کے 2-3 تصاویر سامنے آئی تھی یہ سعودی عرب کے قوانین کے بھی خلاف ہے اور یہ قرآن و سنت کے احکامات کے بھی خلاف ہے حرم شریف جو ہے بیت اللہ یہ اللہ کا گھر ہے وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا جو اس میں داخل ہو گیا اس کو امن ملے گا
अगर वहां मैं अपनी पार्टी का झंडा ले जाऊं, आप अपनी पार्टी का झंडा ले जाए, मैं अपने मुल्क का ले जाऊं, आप अपने मुल्क का ले जाए, तो वहां तो फसाद शुरू हो जाएगा, वहां पर तो फितना शुरू हो जाएगा। मैं ये कहना चाहता हूं, ये पाकिस्तानियों के लिए मुश्किल पैदा होगी कल, क्योंकि हरमैन शरीफैन का अमन जो है उसके ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता। मैं तमाम हुज्जाज, जायरीन, उमरा करने वाले जो हमारे लोग हैं, उनसे भी ये बात कहना चाहता हूं कि वो सऊदी अरब की हकूमत के कवानीन का ख्याल करें, हरमैन शरीफैन के तकद्दुस का ख्याल करें। मेरे भाई, आप उमरा करने गए हैं, आप तवाफ कर रहे हैं, हम तो कहते हैं तवाफ में भी इस मोबाइल से बचा जाए, चे जाए कि आप वहां अपनी पार्टियों के झंडे लहरा दें, चे जाए कि आप वहां पर जो है अपने मुल्कों के झंडे लहराए। वो तो मुस्लिम उम्मा की वहदत और इत्तेहाद का मरकज है। ये जहनीयत जो है वो कोई भी करे, बहुत अफसोसनाक है और बहुत काबिले मुजम्मत है। कल जब अगर ये लोग सऊदी हुकूमत गिरफ्तार करेगी, फिर हम कहेंगे कि देखें जी, ये तो भाई उनके कवानीन पर अमल करें, किसी भी पार्टी का, किसी भी गिरोह का, किसी भी मुल्क का बैतुल्ला के अंदर परचम लहराना, ये दारुल इफ्ता पाकिस्तान, तमाम दुनिया के उलमा और मुफ्तियान इस पर फतवा दे चुके हैं कि हरम शरीफ में किसी किस्म का सियासी शिहार जो है उसको नहीं अपनाना चाहिए। मैं समझता हूं जिन लोगों ने यह किया है इंतहाई बुरा अमल किया है, और जो लोग भी इस तरह के अमाल करते हैं वो कोई ना अपने मुल्क की, ना अपनी जमात की, ना मुसलमानों की खिदमत कर रहे हैं, बल्कि वो सऊदी अरब के कवानीन की भी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, शरीयत की भी, जो कवानीन है उनकी भी, और वो पाकिस्तान को भी। जो पाकिस्तानी मेरे भाई हैं, मैं उनसे कहना चाहता हूं, ये हमें अपनी जमातें, अपनी जहनीयत बैतुल्ला में दाखले से बाहर छोड़ के जानी चाहिए। अगर आपको किसी से मोहब्बत है, आप उसके लिए दुआ करें, बजाय इसके कि आप वहां पर इस तरह की हरकत करें जो शर्मिंदगी के काबिल हो। ये काबिल जो है मुसम्मत है, शर्मिंदगी है कि जो अमल, ये जो वीडियो चल रही है, मुझे नहीं इलम ये अभी की है या पहले की है, लेकिन फिर उसकी तशहीर जिस तरह की जा रही है, उसको जिस तरह फैलाया जा रहा है कि बैतुल्ला के अंदर जो है एक पार्टी का परचम लहराया गया है, मैं समझता हूँ ये बहुत अफसोसनाक है। पाकिस्तान के अंदर कई सौ पार्टियां हैं, दुनिया के अंदर कई लाख पार्टियां होंगी इस्लामी मुल्कों के अंदर। अगर ये सब ये काम शुरू करें तो मुझे बताएं वो जो अमन का गहवारा है, जो अमन की जगह, और अल्लाह ने कुरान करीम में कहा है वमन दखलहु काना आमिना, जो उसमें दाखिल हो गया उसे अमन मिल जाएगा। ये अमन की बजाय फसाद की तरफ ले जाने वाले लोग जो हैं, इनके खिलाफ मैं समझता हूँ ये जो तस्वीरें बड़ी वाजे हैं, हमारे वजारत दाखिला को इस पर एक्शन लेना चाहिए। और इन लोगों को जो इंशाल्लाह हज के बाद, मैं ये भी बताना चाहता हूँ, ये रमज़ान के बाद हमने पहली मरतबा हुकूमत पाकिस्तान ने, और पाकिस्तान में जो हज ऑर्गेनाइजेशन है होप, उसने सऊदी हुकूमत से ये दरख्वास्त की थी कि तरबियत हुज्जाज के लिए वहाँ से जो है हजरात आए, चूँकि वहाँ के नए कवानीन, नई चीज़ें हमारे लोगों को समझा सकें। तो मैं सबसे ये दरख्वास्त करूँगा कि वो हरम शरीफ में, हरमैन में अलक्सा के लिए दुआ करें कि या अल्लाह वो दिन आए जब हम अलक्सा जाए, वो काम ना करें जो शरीयत के भी खिलाफ है, पाकिस्तान के आयन और कानून और सऊदी अरब के दस्तूर के भी खिलाफ है। आपकी किसी पार्टी से मोहब्बत इस कदर ज़्यादा नहीं हो जानी चाहिए कि आप अल्लाह के घर के तकद्दस को अभी ख्याल ना करें। यह मेरी गुजारिश भी है, अपील भी है, और ये सियासी मसला नहीं है, ये हमारा दीनी मसला है। ये हर वक्त हम जो एक ज़ाब्ता इखलाक देते हैं हुज्जाज के लिए, उमरा के करने वालों के लिए, उसमें ये चीज़ शामिल है। तो ये मेरी एक और दरख्वास्त है, और आखिरी दरख्वास्त ये है कि ईद आ रही है, तमाम साहिब सरवत लोगों से कहूँगा कि इस कैमरे की बजाय खुफिया तरीके से उन लोगों की मदद करें जो मदद के मुस्ताहिक है। सबसे पहले आपके करीबी रिश्तेदार हैं, आपके पड़ोसी हैं, यतीम हैं, आपके इलाके के लोग हैं, आए मिलकर एक दूसरे के ईद के लिए, एक दूसरे की ईद को, वाकई ही ईद हमारी तो इंशाअल्लाह उस दिन होगी जब अलक्सा को आज़ादी मिलेगी, जब कश्मीरी आज़ाद होंगे, लेकिन इस ईद में भी दूसरों को अपना हिस्सेदार बनाएं। जज़ाकअल्लाह खैरा। अगर हम लोग अमली तौर पर काम करते हैं, तमाम इस्लामी ममालिक, तो आप ये समझते हैं कि ये जो आग
पाकिस्तान का मौकफ शुरू से हमारी मालूमात भी ये थी, इसीलिए जो हमारे सिपा सलार हैं जनरल हाफिज़ सैयद आसिफ मुनीर साहब, उन्होंने और हमारे जो सलामती के इदारे के सरबराह हैं उनको भेजा था इस्लामी ममालिक में। हम ये समझते हैं कि 7 अक्टूबर के बाद की सूरत हाल तमाम इस्लामी ममालिक को इस आग में धकेलने की एक साजिश है, और इस हवाले से जो कुछ ईरानी कौंसलेट पर हुआ है शाम में वो काबिल मजम्मत है, नाकाबिल कबूल है, और हम इस मामले में ईरान की हकूमत और आवाम के साथ शाना बशाना खड़े हैं। बहुत शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ कि फ़लस्तीन हमारे दिल के अंदर है, हमारी रूह में है, हमारे खून में है। उसके झंडे पर पाबंदी लगाना भी दुरुस्त नहीं था। अगर किसी ने लगाई है, मुझे चूंकि इसकी तहकीक नहीं है, अगर किसी ने लगाई है तो दुरुस्त नहीं था। लेकिन हमने फिर ये भी देखा कि जब वो ख़त्म हुआ है तो फाइनल में हमारे बच्चों ने फ़लस्तीनी परचम ले कर ग्राउंड में गए हैं, तो आप इसको भी अप्रिशिएट करें। अगर कहीं पे गलत हुआ है उसे गलत ज़रूर कहेंगे, लेकिन जो अच्छा हुआ है उसको अच्छा भी कहें कि हमारे बच्चे ग्राउंड के अंदर, अगर कोई ऐसी पाबंदी होती तो वो किस तरह परचम फ़लस्तीन का लेके जो है ग्राउंड के अंदर फिरते, तो ये काबिले तासीन अमल है। मेरा ख्याल है ये जो बात है इसकी भी तहकीक होनी चाहिए और इसको PCB को वाजे करना चाहिए। मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में कोई फ़लस्तीन के परचम पर पाबंदी लगा सकता है। बहुत शुक्रिया।